तो दोस्तों, मेरा जो गाड़ी है इसका प्रॉब्लम बहुत दे रहा है। प्रॉब्लम क्या है, मैं इसका ढूंढ नहीं पा रहा हूँ। ठीक है, इसका प्रॉब्लम ये है, जब मैं 40-50 में खींचता हूँ गाड़ी को, तो गाड़ी का क्या होता है, जब भी एक्सीलेटर छोड़ देता हूँ गाड़ी बंद हो जाता है। ठीक है, आइडल पे नहीं रहता है तो, और स्टार्ट पे नहीं रहता है। अगर न्यूट्रल करके स्टार्ट करके छोड़ देता हूँ तो बंद हो जाता है। ठीक है, तो मैंने बहुत सारे लोगों से पूछा, भाई ऐसा क्यों हो रहा है। मेन प्रॉब्लम यहाँ है, हमारा यहाँ लोकल में जो मेकर लोग है, मिस्त्री लोग है, वो ठीक नहीं है। ठीक है, हमारे यहाँ पे जो मिस्त्री है ठीक से काम नहीं कर पाते हैं। उन लोगों को ये गाड़ी RX के बारे में कुछ पता ही नहीं है शायद। ठीक है, ऐसे गाड़ी दे देते हैं कि ठीक हो गया है चलाओ, लेकिन प्रॉब्लम रह जाता है। तो इसीलिए मैंने खुद खोला गाड़ी को देखने के लिए क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। तो कार्बोरेटर मेरा देखिए, ये है ओरिजिनल जापान का कार्बोरेटर है। ठीक है, इसको मैंने अलग से लगाया। इससे पहले मेरा कार्बोरेटर था इंडियन, ये आफ्टर मार्केट वाला था, तो मैंने इसको बदल दिया, फिर भी प्रॉब्लम वही है। तो मैं एक चीज़ नोटिस किया इधर, मैंने बहुत सारे लोगों को, यूट्यूबर को पूछा, भाई क्या हुआ, ये नहीं हुआ है। तो इधर पे लगता है ये वाला फट गया है। इधर रबर जो है ये टूट चुका है। ठीक है, तो बहुत सारे लोगों ने बताया कि ये एयर लीकेज का प्रॉब्लम है। जब भी मिस फायर वगैरह भी होता है, जब मैं खींचता हूँ 50-40 तक, तो गाड़ी मिस फायर करते हैं, पिकअप ठीक से नहीं मिलता है। तो लोग, कोई कोई लोग बोल रहे हैं कि एयर लीकेज का प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैंने आज खोला, इसको खोल के साफ किया, तो दिख रहा है मेरे को इधर फटा हुआ, इधर थोड़ा सा फटा हुआ दिख रहा है, इधर इधर फटा हुआ दिख रहा है। ठीक है, और इस साइड पे भी फटा हुआ दिख रहा है। मैं स्टार्ट करके भी दिखाऊंगा। मतलब रेगुलर आइडल पे गाड़ी नहीं रहता है। इस साइड भी नोटिस करेंगे तो बहुत सारा फटा हुआ है। इधर इधर देख रहे हो, इधर मैं देख पा रहा हूँ, कैमरा पे शायद नहीं दिख रहा होगा, इधर फटा हुआ है। तो गाड़ी क्या है, नहीं रहता है, आइडल पे नहीं रहता है। गाड़ी स्टार्ट करके छोड़ दो तो बंद हो जाता है। इसका RPM भी मैंने हाई कर दिया। ये कार्बोरेटर देखिए, ये मेड इन जापान का है। इसका अगर RPM भी हाई कर देता हूँ फिर भी नहीं रहता है आइडियल पे। ठीक है, वो मैंने ट्राई किया RPM इसको बढ़ा के। इसका एयर स्क्रू ठीक ठाक है, 1.75 रखा, और आइडियल जो है RPM बढ़ा देता हूँ फिर भी बंद हो जाता है, पिकअप का प्रॉब्लम देता है। ठीक है, तो इसका सोल्यूशन मुझे नहीं मिला। अगर किसी के पास सोल्यूशन है तो कमेंट कीजिए, क्या करना है नहीं करना है। ये है मेरा RX 135। स्टार्ट करके अभी दिखा देता हूँ आप लोगों को। गाड़ी बंद हो जाता है ऑटोमेटिक। ठीक है, यही प्रॉब्लम है इसका। तो इसका मैंने रबर को चेंज करूंगा, उसके बाद फिर एक रिव्यू दूंगा वीडियो बना के। ठीक है, तब तक देखते हैं क्या होता है नहीं होता है।